सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ। मैं कुक विद कमल जी ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਫ ਰੇਸ਼ਾ ਖਾਂਸੀ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਹੋਮ ਰੈਮਡੀ ਤਿਆਰ ਕਰਾਂਗੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੌਖੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਲੈਣਾ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਐਂਡ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਣਾ। बहुत ही सौखे तरीके दे नाल घर दीयां चीज़ां दे नाल ही असी एक बहुत वधिया दवाई बना के तैयार करांगे। सब तो पहला असी गैस नूं ऑन करके उत्ते एक फ्राई पैन रख के उहदे विच पानी पा लेना। पानी मैं बॉयल पा रही हाँ, तुसी पानी पहला पा सकते हो। तुसी 2 कप पानी दे पाने आ, 2 कप के करीब पानी पा लेना सब तो पहला ते उहनूं असी बॉयल होण देना आ। हुण असी जो ये दवाई बना रहे हैं बहुत ही वधिया है, असी घर विच अजमाई हुई है। बहुत ही एक कारगर दवाई हैगी, तुसी जरूर ये बना के देखना। बहुत ही सौखे तरीके दे नाल ते बहुत वधिया दवाई बन के तैयार हुंदी खांसी दी। हुण असी इहदे विच जिहड़ा अदरक लेना है ना, उहनूं असी छिलना नहीं है। सब तो पहला उहनूं चंगी तरह धो लेना है ते छिलके समेत ही उहनूं कद्दूकस करके बॉयल पानी दे विच पा लेना। पानी ये बॉयल सीगा, इस करके मैं इनू ते कद्दूकस कर रही हाँ। तुसी ध्यान नाल हथ बचा के, क्योंकि गर्म होएगा, इस करके तुसी पहले भी कद्दूकस करके रख सकते हो। इनू ते बरीक वाला जिहड़ा साइड हुंदी है ना, उत्थों तुसी इनू कद्दूकस करना है ते छिलकियां समेत ही करना है। हुण इनू बॉयल होण देवांगे। ये सारा असी इहदे विच पा लेना है अदरक, इनू बॉयल होण देना है। कई बारी बहुत गला ड्राई जी हो जाता है तो खुश्की जिहा हो जाता है, जिहदे नाल कि खांसी बहुत आउंदी है तो ठीक ही नहीं हो पाती। ये तुसी जदों ये ट्राई करोगे ना बना के, तुसी आप ही तुहानूं पता चल जाएगा। हुण असी अद्धी चम्मच के करीब हल्दी पा लैनी है। ये 2 छोटे कप है, तुसी ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਾਣੀਆਂ। ਇਹ ਅੱਧੀ ਤੋਂ ਘੱਟ ਚਮਚ ਅਸੀਂ ਕਾਲੀ ਮਿਰਚ ਪਾਊਡਰ ਪਾਇਆ ਆ। ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੋਇਲ ਹੋਣ ਦੇਣਾ, ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਸਮਾਨ ਪਾਈ ਜਾਣਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਅੱਧੀ ਚਮਚ ਅਜਵਾਇਣ ਦਾ ਪਾ ਲੈਣਾ ਆ। ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਬਲਣ ਸਾਰੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਐਂਡ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਣਾ। ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਕਿਪ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲੇਗਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਦਵਾਈ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬਣੇਗੀ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣਾਉਣਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ 4 ਲੌਂਗ ਲੈ ਲੈਣੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤੋੜ ਲਵਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੰਡੀ ਛੋਟੇ ਨਾਲ ਕੁੱਟ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਕੁੱਟ ਕੇ ਪਾ ਦਿਓ ਤਾਂ ਵੀ ਇਹ ਅਸੀਂ ਬੋਇਲ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਹੀ ਆ, ਸਾਰਾ ਇਹਦਾ ਅਸਰ ਆ ਜਾਏਗਾ। हल्के जे असी कुट ले सीगे ते इन्हां नूं भी असी विच पा लांगे ते पानी नूं असी इसे तरीके दे नाल ही बॉयल होण देना। ये तुसी छोटे बच्चे तो लैके वड्डे सारे ये पी सकते हैं। इहदे विच अद्धा चम्मच असी काला नमक पा लेना है। काला नमक तुहाडे कोल नहीं है बाई चांस ते तुसी सेंधा नमक पा सकते हो। इनू भी विच ही बॉयल होण देना है। तुसी चंगी तरह जो पानी सारा बॉयल हो जाए ना, फिर इनू उतार लेना है। तुसी बस हुण साडा पूरा पानी बॉयल होके तैयार है। हुण असी एक गिलास दे विच इनू पूण लावांगे पानी दे नाल। हल्का जिहा इनू ठंडा होण देना है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना। ते हुण इहदे विच असी जदों हल्का जिहा कोसा जिहा पीण जोगा हो जाएगा ना, हुण इहदे विच 2 चमचा असी हनी दियां पा लैणियां आ, शहद दियां। तुसी घट वध कर सकते हो, पर जे तुसी 2 चमचा पा लोगे ना, बहुत ही एक कारगर दवाई हैगी है। जरूर बनाओ इनू तुसी सर्दियां विच ते बना के ट्राई जरूर करना। देखना तुसी ये सब तो वधिया दवाई बन के तुहाडे घर विच ही घर दीयां चीज़ां नाल तैयार हो जाएगी। ते तुसी ट्राई जरूर करना। ते एक नवी वीडियो लैके असी फिर मिलांगे। थैंक यू।